कि बड़ा कॉमन क्वेश्चन है। किसी भी एमआर में आपको दो तरह की आवाजें सुनाई देगी। एक एमआर की आवाज ऐसी होती है जब आप बाहर वेट कर रहे होते हो या जब आप एमआर के अंदर जा रहे होते हो। अभी आपका एमआर शुरू नहीं हुआ लेकिन फिर भी आपको ऐसे लगेगा जैसे कोई अंदर से चर्पिंग साउंड होती हैं या जैसे हार्ट बीट की साउंड होती हैं जो कॉन्टिन्यूसली 24 घंटे आती रहती हैं। ये साउंड है एक बेसिकली वाटर पंप की, जो पानी को मैग्नेट के अंदर पंप करता रहता है, सर्कुलेट करता रहता है ताकि मैग्नेट ठंडी बनी रहे। ये ज्यादातर एनॉइंग नहीं होती, लेकिन हाँ ये साउंड्स आपको अंदर जब घुसेंगे एमआर के अंदर तो आपको सुनाई देगी। दूसरी साउंड्स जिससे पेशेंट ज्यादा परेशान होते हैं वो होती हैं जब स्कैन चल रहा होता है। अब इसका उत्तर जानने के लिए आपको थोड़ा बहुत एमआर कैसे काम करता है या एमआर के कौन से पार्ट्स होते हैं ये जानना जरूरी है। वैसे तो इसकी फिजिक्स बहुत कॉम्प्लेक्स है, लेकिन मैं आपको कोशिश करता हूं थोड़ा सिंपल वर्ड्स में समझाने की। किसी भी एमआरआई में हम सब जानते हैं एक मेन चीज होती है मैग्नेट, चुंबक। ये चुंबक इतनी शक्तिशाली होती है कि जैसे जो चुंबक हम यूज करते हैं 3 टेस्ला, आप सबने सुना होगा कि 1.5 टेस्ला, 3 टेस्ला, 7 टेस्ला। आप ये सोचिए जैसे जो 3 टेस्ला एमआर है इसकी चुंबकीय शक्ति हमारी धरती, हमारी अर्थ की चुंबकीय शक्ति से 60,000 टाइम्स ज्यादा है। तो ये मैग्नेट्स इतनी स्ट्रॉन्ग है। हम हमेशा आपस में बात करते हैं 1.5 टेस्ला, 3 टेस्ला मैग्नेट की, लेकिन एक इक्वली इंपॉर्टेंट पार्ट किसी भी एमआर का होता है ग्रेडियंट कॉइल्स। ये जो आपको आवाजें आती हैं ये ग्रेडियंट कॉइल्स की होती हैं। अब ये आवाज क्यों आती है? ये ग्रेडियंट कॉइल्स बेसिकली इनका काम होता है कि हमको कौन से एरिया को टारगेट करना है, लोकलाइज करना है। इनका बेसिकली वो काम होता है सिंपल टर्म्स में। जब हम सीक्वेंस लेते हैं या जब हम स्कैन करते हैं तो इन कॉइल्स के अंदर हम एक इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं। जब इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं फिर उसको स्विच ऑफ करते हैं। तो स्विच ऑन और स्विच ऑफ के अंदर ये कॉइल्स के अंदर वाइब्रेशंस होती हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, एक्सपैंड करते हैं। ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन इनमें वाइब्रेशन टाइप की साउंड होगी। ये वाइब्रेशन, ये साउंड्स हैं जो आपको स्कैन के दौरान सुनाई देती हैं। अब आपका अगला क्वेरी जो होगी कि ये डिफरेंट टाइप की साउंड्स क्यों होती हैं? डिपेंडिंग अपॉन, जैसे कि मैंने आपको बताया, कॉन्ट्रैक्शंस एंड एक्सपेंशन ऑफ दीज कॉइल्स दे मेक साउंड्स। आपने कितनी फ्रीक्वेंटली उनको स्विच ऑन किया, कितनी फ्रीक्वेंटली स्विच ऑफ किया, कितनी देर बाद और कितनी स्ट्रेंथ में आपने उसको इलेक्ट्रिसिटी पास की, इन सब के ऊपर डिपेंड करता है कि किस टाइप की साउंड आती है। और इसीलिए आपको स्कैन के टाइम पे डिफरेंट टाइप की साउंड सुनाई देगी। ये बहुत ही सिंपल शब्दों में मैंने कोशिश की है आपको समझाने की कि अंदर क्यों साउंड आती है।